नमस्कार, वैक्सीनेट में आपका स्वागत है। माँ और बच्चे का स्वास्थ्य गहन रूप से एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। क्या आप जानते हैं, प्रेगनेंसी के दौरान भी माँ अपनी गर्भ में पल रहे बच्चे को कुछ जानलेवा बीमारियों के खिलाफ सुरक्षा प्रदान कर सकती है। कैसे? वैक्सीन्स की मदद से। तो आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान रिकमेंडेड वैक्सीन्स के बारे में। वैक्सीन्स माँ और बच्चे को कैसे बचाते हैं? जब गर्भवती महिला को प्रेगनेंसी के दौरान टीका लगाया जाता है तो माँ का शरीर सुरक्षात्मक एंटीबॉडीज बनाता है। इनमें से कुछ प्लेसेंटा के जरिए बच्चे तक पहुँच जाती हैं। यह एंटीबॉडीज बच्चे को जीवन के शुरुआती दिनों में जानलेवा बीमारियों से बचाती है। साथ ही माँ कुछ बीमारियों से भी सुरक्षित रहती है जो गर्भावस्था के दौरान बहुत गंभीर हो सकती हैं। अब देखते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी वैक्सीन्स रूटीनली रिकमेंडेड हैं और क्यों। प्रेगनेंसी के दौरान रूटीनली रिकमेंडेड वैक्सीन्स हैं टीडी या टीडैप और फ्लू वैक्सीन। टीडी वैक्सीन माँ और बच्चे को टेटनस और डिप्थीरिया जैसी जानलेवा बीमारियों से बचाता है। देखा गया है कि पर्ट्यूसिस यानी काली खांसी 2 महीने से छोटे बच्चों में काफी सीरियस हो सकती है। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान टीडैप वैक्सीन लगाने से बच्चा अपने शुरुआती दिनों में इस जानलेवा बीमारी से सुरक्षित रहता है। साथ ही माँ भी सुरक्षित रहती है। गर्भवती महिलाओं को फ्लू से गंभीर बीमारी होने की संभावना अधिक होती है। फ्लू का टीका गर्भवती महिला को इस घातक बीमारी से बचाने का सबसे अच्छा तरीका है। यह जन्म के बाद कई महीनों तक बच्चे को फ्लू से संबंधित कॉम्प्लिकेशंस से भी बचाता है। अब देखते हैं कि ये वैक्सीन्स प्रेगनेंसी के दौरान कब दी जाती हैं। पहले बात करते हैं टीडी और टीडैप वैक्सीन के बारे में। यदि आप प्रेग्नेंट हैं लेकिन आपने पहले कभी भी टेटनस, डिप्थीरिया और पर्ट्यूसिस का इंजेक्शन रिकमेंडेड शेड्यूल के अनुसार नहीं लिया है या आपको याद नहीं है, तो ऐसे में प्रेगनेंसी के शुरुआती भाग में टीडी वैक्सीन रिकमेंडेड है और इसके बाद 27 से 36 हफ्तों के बीच टीडैप वैक्सीन। जहां टीडैप अवेलेबल ना हो वहां टीडी वैक्सीन दिया जाना चाहिए। इन वैक्सीन्स के बीच मिनिमम 4 हफ्तों का गैप रिकमेंडेड है। इसके बाद सब्सिक्वेंट प्रेगनेंसी अगर 3 साल के अंदर हो जाए तो भी 27 से 36 हफ्तों के बीच टीडी या टीडैप की सिंगल डोज रिकमेंडेड है। और यदि प्रेगनेंसी 3 साल के बाद हो तो पहले की तरह अर्ली प्रेगनेंसी में टीडी और फिर 27 से 36 हफ्तों के बीच टीडी या टीडैप वैक्सीन दी जानी चाहिए। यदि आपका वैक्सीनेशन रिकॉर्ड आपके पास है और आपने बचपन में डीपीटी की 3 प्राइमरी डोजेस, 2 बूस्टर और फिर 9 से 14 साल के बीच टीडैप बूस्टर लिया है, ऐसे केसेस में हर प्रेगनेंसी में 27 से 36 हफ्तों के बीच टीडैप का बूस्टर रिकमेंडेड है। अब बात करते हैं फ्लू वैक्सीन के बारे में। इनएक्टिवेटेड फ्लू वैक्सीन प्रेगनेंसी में कभी भी ले सकते हैं और यह वैक्सीन हर प्रेगनेंसी में दिया जाना चाहिए। क्या प्रेगनेंसी के दौरान वैक्सीन्स लेना सेफ है? हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान वैक्सीन्स लेना सेफ है। ज्यादातर रिकमेंडेड वैक्सीन्स इनएक्टिवेटेड या निष्क्रिय टीके हैं, जिसका अर्थ है कि वे रोगाणु को निष्क्रिय करके या मारकर बनाए जाते हैं। इसलिए ये माँ और बच्चे को किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाते। वैक्सीन्स के बाद कुछ माइनर साइड इफेक्ट्स होना आम बात है। रूटीन वैक्सीन्स के अलावा क्या प्रेगनेंसी में कोई और वैक्सीन्स भी सेफली दी जा सकती हैं? हाँ, रूटीन वैक्सीन्स के अलावा आप प्रेगनेंसी के दौरान कोविड वैक्सीन सेफली ले सकती हैं। प्रेगनेंसी के दौरान कोविड वैक्सीन्स के बारे में विस्तार से जानने के लिए ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। इसके अलावा यदि प्रेगनेंसी के दौरान डॉग, कैट या मंकी बाइट हो जाए तो रेबीज का वैक्सीन भी रिकमेंडेड शेड्यूल में दिया जाना चाहिए। और यदि आपको कोई स्पेसिफिक हेल्थ कंडीशन या रिस्क फैक्टर है तो हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी, मेनिंजाइटिस और नीमोकोकल वैक्सीन्स भी प्रेगनेंसी में सेफली दी जा सकती हैं। आपको इन वैक्सीन्स की जरूरत है या नहीं, यह जानने के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह लें।
प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी वैक्सीन्स नहीं लेनी चाहिए? प्रेगनेंसी के दौरान लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन्स जैसे कि टीबी के अगेंस्ट बीसीजी वैक्सीन, मीजल्स मम्स रूबेला यानी एमएमआर वैक्सीन, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के अगेंस्ट एचपीवी वैक्सीन और चिकन पॉक्स यानी वेरिसेला वैक्सीन्स नहीं दी जाती। अपनी आगे आने वाले वीडियोस में हम एचपीवी, एमएमआर और वेरिसेला वैक्सीन्स के शेड्यूल में डिटेल में बात करेंगे। तो हमने देखा कि प्रेगनेंसी के दौरान किस तरह वैक्सीन्स माँ और बच्चे दोनों की सुरक्षा करते हैं और उन्हें जानलेवा बीमारियों से बचाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताएं। यदि आपका कोई सवाल हो तो वह भी हमसे कमेंट्स में जरूर पूछें। चाइल्डहुड डिजीजेस की रोकथाम के बारे में अधिक जानने के लिए हमारे साथ बने रहें, सुरक्षित रहें और स्वस्थ रहें।